जो छोटे बच्चे होते हैं मतलब 6 टू लेके 2 इयर्स तक के बच्चे हैं, आजकल उनको बहुत जल्दी कोल्ड फीवर कफ हो रहा है, मतलब सर्दी खांसी जुकाम बहुत जल्दी से हो रहा है। तो आपने किन बातों का ध्यान रखना है, क्या बच्चे को खाने में देना है जिससे बच्चे को सर्दी खांसी जुकाम में राहत मिले। सबसे पहले आपने ध्यान में रखना है गुनगुना पानी। आपने अपने बच्चे को इन दिनों में देखिए जो वायरल होता है, सर्दी खांसी जुकाम होता है, वो अपना टाइम लेकर ही जाता है, मतलब कुछ हफ्ते तक तो रहता ही हफ्ता